الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين والعطاء وعلى آله وصحبه وبارك وسلم دائما أبدا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى جل وعلا في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ونبينا محمد النبي الأمي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله نهايت محبت کے ساتھ عرض کیجئے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا شفيع المذنبين نہایت ہی معزز محترم بہت ہی عزت و احترام کے لائق علماء ذوالوقار سادات کرام حاضرین محفل الحمدللہ تعالی ثم الحمدللہ تعالی ثم الحمدللہ تعالی رب ذوالجلال کا بے پایا احسان اور کرم ہے اس خالق حقیقی نے اس عبد ناچیز پر اپنا کرم فرمایا کہ مجھے حرمین شریفین کی زیارت کا شرف عطا فرمایا آج ہی بحمد اللہ تعالی مدینہ الرسول سے میں پاکستان میں پہنچا ہوں یہ آج کی رات کا پروگرام جناب محترم قاری عبد القیوم صاحب شمس آباد ان کے ہاں تھا جناب قاری صاحب کی یہ ایک بڑی خوبی ہے پہلے بھی ایسے ہوا تھا کہ مجھے کچھ کام تھا قاری صاحب نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے اپنا پروگرام چینج کر دیا تھا میں نے نہیں میرے بیٹے نے ان سے رابطہ کیا کہ میرے بارہ میں کو اس دن آنا ہے تھکے ہوئے ہوں گے کیا آپ اس دن پروگرام پونسٹن کرتے ہیں کہ بعد میں پروگرام کو آپ کو دے دیا جائے تو انہوں نے بڑی فراخ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ فرمایا کہ بالکل ٹھیک ہے کوئی ایسی بات نہیں میں بعد میں یہ پروگرام کروا لوں گا اللہ تعالی جل وعلا ان پہ اپنی رحمت نازل فرمائے تو پھر میں نے کہا کہ پھر آج کی رات کا پروگرام یہ ایسے نہ رہے کیوں نہ ہو کہ ہم ذکر مصطفیٰ کریم علیہ السلام اپنی فیکٹری میں کر لیتے ہیں اس طرح یہ پروگرام بالکل اچانک سا بنا میں محسوس کر رہا ہوں بحمد اللہ تعالیٰ ثم الحمد اللہ تعالیٰ آپ کثیر تعداد میں تشریف لائے ہیں تھوڑی دیر پہلے میں نے جناب محترم سوئی صاحب سے اور جناب محترم قاری صاحب سے ابھی دریافت کیا کہ نماز عشاء کے بارے میں کیا پروگرام ہوگا انہوں نے فرمایا کہ ہم کسی کی ڈیوٹی لگا آئے ہیں کہ تاکہ نماز عشاء وہ پڑھا دے آپ یہ ارشاد فرمائیں کہ کیا یہ ہو سکے گا اگر اللہ تعالی نے زندگی دی اور اس سے منظور ہوا تو آئندہ پھر نماز عشاء کے بعد پروگرام کر لیا کریں کیا خیال ہے ہاں جی عشاء کے بعد تھوڑا سا وقت زیادہ ہوتا ہے تو پروگرام ذرا آسانی سے ہو جاتا ہے میں نے مغرب کے بعد اس لیے پروگرام کیا تھا کہ آپ کو زیادہ دیر تک نہ روکا جائے اور کھانا بھی پیش کر دیا جائے بہرحال انشاءاللہ تعالی جل وعلا اللہ تعالی نے چاہا تو آئندہ پھر پروگرام تھوڑا سا تبدیل کر لیا کریں گے اور پھر وقت زیادہ مل جایا کرے گا الحمدللہ تعالی ثم الحمدللہ تعالی آپ حضرات نے جس محبت کا جس عقیدت کا جس پیار کا ثبوت دیا کہ یہ بندہ ناچیز موجود تو نہیں تھا لیکن آپ نے الحمدللہ تعالی بڑے آسان انداز میں جلوس اور گلشن سعید میں اس محفل مبارکہ میں شرکت کی رب کائنات جل وعلا آپ پر اپنی بہت ساری رحمت نازل فرمائے یہ چیز ناقابل تردید حقیقت ہے جب میں پیدا بھی نہیں ہوا تھا میرے نبی کا ذکر ہوتا تھا اور جب میں نہیں ہوں گا میرے نبی کا ذکر تب بھی ہوگا بلکہ یوں کہیے جب یہ کائنات رب کائنات جل وعلا نے ابھی اس انداز سے تخلیق نہ فرمائی تھی جس انداز سے موجود ہے میرے نبی کو رب کائنات نے تب بھی محمد ہی بنایا تھا اور ان کا یا علی
मुहम्मद का माना यह है कि अल्लज़ी युहमदु हमदन बादा हमदन, ऐसी जात जिसकी तसलसल के साथ हमद बयान की जाती रहे। मेरे अल्लाह ने जब उनको मुहम्मद करार दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाइमन अबदा, तब जब के अभी जब तब था ही नहीं। ये कायनात हस्ती अभी अल्लाह ताला ने तखलीक फरमाना थी सबसे पहले, जिस तरह मेरे नबी फरमाते अव्वलु मा खलकल्लाहु नूरी, सबसे पहले जिस चीज को अल्लाह ने तखलीक फरमाया वो मेरा नूर था। और अल्लाह ताला ने वो नूर किसका पैदा किया था? जो नूर पैदा किया वो किस कौन सी हस्ती थी जिसका नूर पैदा किया? मुहम्मद हस्ती थी ना। तो इसका माना क्या बनता है? जिसकी हमद बयान की जाए। तो गोया जब आदम भी पैदा न हुए थे, कायनात का कुछ भी ना बना था, तो उस वक्त भी वो मुहम्मद थे, यानी उनकी अजमतों का तस्करा होता था, उनकी फजीलतों का तस्करा उस वक्त भी होता था। फिर उस वक्त कौन उनकी अजमतों का तस्करा करता था बताइए? भला अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ला वाला, अल्लाह ताला उनकी अजबतों का तस्करा फरमाता था, उनकी नात पाक बयान फरमाता था। तो सुभान अल्लाह ताला व बिहम्दिही, जिसकी नात खुद खालिक़े कायनात बयान करे, रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, बड़े खाक हो जाएं जल जाने वाले। वो जलते हैं, जल रहे हैं, लेकिन मेरे नबी के चर्चा में कमी नहीं आती। दुआ करते रहे बेकानात आपको हर मैं शिफेन की ज़ियाद का शर्फ अता फरमाए। बारगाह बेकस पना में हाजिरी के लिए बाबू सलाम के रास्ते से जाया जाता है। बाबू सलाम के रास्ते से उसका नाम बाबू सलाम इसीलिए रखा गया कि बारगाह बेकस पना में सलाम अर्ज करने के लिए उस दरवाजे से जाते हैं। ये तुर्की वालों ने बनाया था बाबू सलाम, ये जो आगे बरामदा नमाज जगह बनाई, ये गली ये तुर्की वालों ने बनाई थी। इसलिए ये गली बनाई थी कि लोग नमाज पढ़ रहे होंगे ना पीछे मस्जिद नबी शीफा में, तो आगे से सलाम करने वाले आसानी से गुजर सकें, इसलिए ये बरामदा बना दिया था। और नाम इस दरवाजे का रख दिया था बाबू सलाम, के बारगाह बेकसपना में सलाम अर्ज करने वाले इधर से गुजरेंगे और बकी शीफा की जानब बाबुल बकी से बाहर निकल जाएंगे और मुवाजा शरीफ के सामने आकर वो सलाम अर्ज करेंगे। उस जमाने में कोई पाबंदी नहीं थी, किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं थी बारगाह बेकसपना में हाजिर होने की, बल्कि ख्वातीन भी हाजिर हो जाती थी। ख्वातीन भी हाजिर होकर बारगाह बेकसपना में सलाम अर्ज कर लिया करती थी, मर्द भी हाजिर होकर सलाम अर्ज कर दिया कर लेते थे। कोरोना के बाद एक साजिश काफरों की कि उन्होंने एक तजर्बा किया कि हरमैन शरीफ़ैन को हम बेआबाद कर सकते हैं कि नहीं। अपने तजर्बा में माज़ल्लाह ताला कामयाब रहे। कोरोना के बाद से लेकर अब तक वहाँ जो पाबंदियाँ हैं, बारगाह बेकसपना में सलाम अर्ज करने वाला वो सीधा बाबू सलाम से नहीं जाता, बल्कि उसको ऊपर से एक लंबा चक्कर काट कर, रुकावटें खड़ी की हैं, लंबा चक्कर काट कर उसे आना पड़ता है। और बाज़ औक़ात बड़ा लंबा चक्कर हो जाता है, और जब वो सलाम करके बकी शिफा के दरवाजे से बाहर निकलता है, वो बाबुल बकी से बाहर निकलता है, तो उसे उधर वापस नहीं आने दिया जाता, बल्कि बाज़ औक़ात, हर वक्त नहीं, बाज़ औक़ात उसको मस्जिद से बाहर निकाल दिया जाता है। वो मस्जिद की बाउंड्री लाइन के बाहर से जंगले से होता हुआ फिर वापस आता है। सख्तियाँ बढ़ा दी। मैं आपसे एक छोटा सा सवाल करता हूँ, इस वक्त आप मेरे पास तशरीफ लाए हैं, आपने जहमत फरमाई, मैंने आपको दावत दी, आप आ गए। मेरे करीब फरमाते मदीना तैबा में आने वाला मेरा मेहमान है, मदीना तैबा में आने वाला मेरा मेहमान है। अगर वक्त ज्यादा सर्फ हो जाने का अंदेशा ना होता तो मैं इस मौजू पर थोड़ी जरूरी मजीद गुफ्तगू कर देता। मेरे करीम आका अपने मेहमान की बड़ी ही ज्यादा अपने मेहमान को तामीये देते थे, और नबी होने के बावजूद अपने मेहमान की इज्जत करते थे। मैं आपको एक छोटा सा वाक्य अर्ज कर देता हूँ, पता चलेगा मेरे नबी अपने मेहमान से कितना प्यार फरमाते थे। अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हातिम बिन तय के बेटे हैं, इन्होंने अपने भाई को भेजा। इन्हें पता चला था मेरे करीम आका ताजदार अल-बोजम शफी मौज़ूम रहमत आलम के बारे में को अल्लाह ताला जल्ला वला के रसूल हैं, तो अदी बिन हातिम ने भेजा अपने भाई को कि जाओ तहकीक करके आओ कि वो अल्लाह के रसूल हैं कि नहीं हैं, क्या सूरत हाल है।
तो इनके भाई आए मदीना तैयबा में मेरे करीम आका की खिदमत फैज़ दर्जत में हाजिरी दी। कुछ दिन ठहरे, हुज़ूर अलैहिस्सलाम के बारे में लोगों से पूछा, जाना, खुद देखा, महफ़िल मुक़द्दस में बैठे, वापस जाके अपने भाई को बताया। अदी दाना थे अपने भाई के मुकाबले में ज्यादा, ये बड़े थे, अपने बाप के जानशीन थे। अदी को तसल्ली नहीं हुई, भाई ने बताया ना, इन्होंने कुछ सवाल किए, उससे ही जवाब न दे सका भाई, तो कहने के मुझे खुद ही जाना पड़ेगा। अदी बिन हातिम खुद बताते हैं, मैं जब बारगाह बेकसपना में हाजिर हुआ तो ताजदर अरबोजम शफी मौजम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे करम के जलाओ में मस्जिद नबी शीफा के अंदर तशरीफ फरमाते, यूँ कहिए कि सितारों के झुरबट में चांद मौजूद था। फरमाते रसूल रहमत के लिए कोई शाह नसीब नहीं था, कोई ऊंची जगह नहीं बनी हुई थी, कोई कुर्सी नहीं थी, कोई मिंबर नहीं था, अपने गुलामों के दरमियान ही तशरीफ फरमाते। इर्द गिर्द गुलाम बैठे हैं, सहाबे करम रिदवानुल्लाह, दरमियान में मेरे करीम आका ताजदर अरबोजम शफी मौजम रहमतुल्लाह जलवा फरमाए। मैंने ये जुमला जो कहा ना, सितारों के झुरमट में जो चांद बैठा, मैंने गलत ही कहा, मेरे नबी ने अपने सहाबा को आसमानी रुशदो हदायत के सितारे करार दिया है। ऐसे है ना, सहाबा करम क्या है, आसमानी रुशदो हदायत के, असहाबी का नजू, मेरे नबी ने फरमाया तो सितारों के झुरमट में फिर मेरे नबी क्या है, चांद ही है ना। और ये भी मैंने अपनी तरफ से नहीं कहा, अपनी तरफ से नहीं कहा, बल्कि मेरे करीमा का ताजदर अरबोजम शफी मौज़म रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाते। बारगाह सालते बाद में मेरे करीमा का किसी सहाबी हाजिर हुए, ये मैंने हदीस मुबारक अपनी किताब तिब्बे नबवी में लिखी हुई है, सैयदना जाबिर बिन सुमरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, वो फरमाते हैं कि मैं बारगाह बेकसपना में जो हाजिर हुआ ना, तो चौदहवीं रात का चांद पूरी आबोताब के साथ आसमान दुनिया में चमक रहा था, और मेरे नबी सुर्ख धारियों वाला जुब्बा ज़ेबतन फरमा तशरीफ फरमाते। ये रात के वक्त हाजिर हुए, चांद चमक रहा था। फरमाते हैं जब मैंने रसूल रहमत को देखा ना, तो हजूर के रुखे ज़ेबा से मुझे शुआएं फूटती हुई नजर आई। शमाइले तिर्मिज़ी शीफा के अंदर है कि जब बारगाह बेकसपना में हाजिर होने वाला पहली मरतबा मेरे करीम आकर रसूल अरबी के रुखे ज़ेबा की ज़ियारत करता, चेहरे को देखता, तो उसे मालूम होता कि ये मुबारक बीनी नाक ये थोड़ी सी ऊंची है, इन्हें नाक थोड़ी सी ऊंची महसूस होती। फिर वो बैठकर गौर करता तो उसे पता चलता नाक शरीफा ऊंची नहीं है, ये नॉर्मल है, ये नूर की शुआएं हैं जो हजूर के रुखे ज़ेबा से निकल रही हैं। जिस तरह आप जानते हैं कि चांद के गिर्द गिर्द कभी एक हाला होता है जिससे चांद को घेरे में लिए होता है, रखा होता है, और अभी भी जानते हैं कि ये फिलामेंट जो जल रहा है ना, ये बल्ब का, ये अपने हुजम में बहुत छोटा है, लेकिन ये जलता है तो अपने साइज में बड़ा नजर आता है, ऐसे है ना। इसी तरह मेरे करीम आका ताजदर अरबोजम शफी मौज़म के रुखे ज़ेबा से नूर की शुआएं फूटती थी। मेरी माँ, आपकी माँ, सब ईमान वालों की माँ हज़रत आयशा सिद्दीका फरमाती हैं, मैं अपने घर में सुबह के वक्त अंदाजे से कुछ सी रही थी, सुई मेरे हाथ से गिर गई, मैं तलाश करने लगी, घर में चिराग नहीं था, मैं ऐसे ही जमीन पे तलाश करने लगी, इतने में रसूल रहमत तशरीफ लाए, फरमाते हजूर के रुख ज़ेबा की रोशनी में मैंने जमीन पड़ी हुई सुई उठा ली। ये बतौर मोजा बाद वक़्त बहुत ज्यादा हो जाते था, ये सिलसिला नूर का बहुत ज्यादा शुआएं। सैयदना अब्बा इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु फरमाते, हुज़ूर गुफ्तगू फरमाते थे तो सामने के दांतों से नूर उछल उछल कर निकलता हुआ नजर आया करता था। ये चीजें हिस्सी थी, इस्तारा नहीं है कि महज़ तशबीह दे दी कि ये नूर निकलता है, हकीकतन नूर निकलता था। तो मेरे करीम आकर रसूल अरबी के रुखे ज़ेबा को देखा तो नूर की शुआएं निकलती महसूस हुई। फरमाते नजाब बिन समरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, कभी मैं आसमान दुनिया की जानब देखता था चमकता हुआ चांद, और कभी रुखे ज़ेबा को देखता था। मैं मवाजना कर रहा था, कंपेरिजन कर रहा था कि इनमें सबसे ज्यादा रोशनी किसकी है, ताबानी किसकी है, तो फिर मैं कहने पे मजबूर हो गया। ये शमाइल तिर्मिज़ी के अंदर हदीस बार का मौजूद है, मैंने अपनी किताब रहबर जिंदगी में भी इसको लिखा है। वो फरमाते हैं मैं ये कहने पे मजबूर हो गया कि चांद से कहीं ज्यादा रोशन होता हुआ मेरे नबी का चेहरा है। सुभान अल्लाह तआला बिम देही, सुभान अल्लाह तआला बिम देही। हक ये है
कि चांद को जो हुसन मिला वो भी मेरे नबी के सदका से। रब्बे कायनात उनको चांद नहीं सिराज मुनीरा चमकता हुआ सूरज फरमाया है। इसी मैंने कहा कि सात सितारों के झुरमट में चांद बल्कि सूरज मौजूद था। अदी कहते हैं हातम के बेटे, मैं आया, मैंने पहली नजर डाली तो मैंने उनको दरमियान में बैठे हुए देखा, चमकता हुआ खूबसूरत चेहरा, नहायत ही रोशनोत्तापा चेहरा, जो एक नजर देख लेता था बस उन्हीं का हो जाता था। फरमाते मैंने ख्याल किया ये जो दरमियान में बैठे हैं ना लोगों के, ये बादशाह नहीं है, अगर बादशाह होते तो इनके लिए तख्त होता, सरदार होते तो इनके लिए को कुर्सी को मिंबर होता, कोई शहर नशी ऊंची बैठने की जगह होती, ये लोगों के दरमियान यूं बैठा हुआ ना होता। मालूम ये होता है ये छोटा सा एक सरदार है, ये छोटा सा एक सरदार है, अपने कबीले का सरदार होगा, इन लोगों का सरदार होगा। अदी कहते हैं कि मैं बारगाह बेकसपना में हाजिर हुआ, मैं भी बैठ गया क्योंकि मैं नौवारत था। रसूल रहमत ने मुझसे पूछा तेरा तारफ, मैंने बताया कि मैं यमन के रहने वाला हूँ, हातम का बेटा, हातम बिन तय, कबीला तय का मैं सरवरा हूँ। रसूल रहमत उठ के खड़े हुए, मुझे बाजू से थाम कर अपने कशाने मुकद्दस की तरफ ले गए। फरमाते मुझे जब लेके जा रहे थे तो रात से मैं एक ज़ईफ़ुल उम्र एक बुढ़िया मिली, उसने हजूर को रोक लिया, मेरे करीब रुक गए। वो बुढ़िया बातें करने लगी, रसूल रहमत उसकी बातों को सुन रहे थे। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अकीदा है दूर और नज़दीक के सुनने वाले वो कान, कान लाली करामत पे लाखों सलाम। अल्लाह हजरत ने भी कमाल कर दिया, पहले क्या है दूर नज़दीक के सुनने वाले वो कान, इससे मुराद क्या है ये कान, कान लाले करामत, इज्जतों वाले मोती निकलने की कान, कान लाले करामत, लाल मोती, फिर वो कान क्या होती जिससे वो मोती निकलती हैं, तो हजूर के कान क्या है कान लाले करामत पे लाखों सलाम। तो सरकार तो समाज फरमाते थे लेकिन बुढ़िया नहीं समझती थी, जरा ऊंची ऊंची बोलना चाह रही थी, बोला नहीं जाता था। मेरे करीब ने सरे अनवर झुका दिया, अपना कान उसके मुंह के करीब कर दिया, अम्मा को तकलीफ ना हो। वो अपनी बात अर्ज करती रही करती रही करती रही, मेरे करीब सुनते रहे, जब तक वो अर्ज करती रही मेरे नबी ने सरे मुकद्दस ऊपर नहीं उठाया, उसी तरह झुके हुए सुनते रहे। अदी कहते ये मंजर देखकर मैंने कहा नहीं ये सरदार भी नहीं है, ये सरदार भी नहीं है, ये बुढ़िया जो है ना या सरदार कबीला की माँ है या उसकी बीवी है, इसलिए इसको इतना ज्यादा प्रोटोकॉल अहमियत ही है कि इसकी बात को इतने गौर से सुना। और जब तक वो बात करती रही सरे अनवर ही ऊपर नहीं किया। जब वो बुढ़िया अपनी बात मुकम्मल करके खुद आगे बढ़ी तो मेरे करीम आका ने भी सरे अनवर उठाया और अदी को पकड़कर अपने घर की जानब चल पड़े। फरमाने लगे मैंने फैसला ये किया कि ये नहीं, ये सरदार नहीं है, ये बुढ़िया जो है ना ये कौम के जो कबीले का सरदार है उसकी माँ है, ये उसकी बीवी है, ये बस नायब होगा उसका ज्यादा से ज्यादा। मेरे करीम उसे घर ले गए। अदी कहते हैं जब घर गए ना तो मैंने घर की कायनात को देखा तो सब कुछ अल्लाह के राह में सदका दिया हुआ था, बाजार तो कुछ भी नहीं था, बाजार तो दो जहां की नियमतें हैं उनके, दो जहां की नियमतें हैं उनके खाली हाथ में। एक शेर पढ़ा जाता है, सलाम उस पर कि जिसके घर ना चांदी थी ना सोना था, सलाम उस पर कि टूटा बोरिया जिसका बिछौना था, ये ठीक नहीं है। उनके घर चांदी और सोना क्यों नहीं है? सलाम उन पर नजर में जिनके चांदी थी ना सोना था। सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं बारगाह बेकसपना में हाजिर हुआ, दोपहर का वक्त था, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चटाई से उठे थे, ये खजूर की चटाई थी, तहमशी फज़ेबतन था, मुबारक कुर्ता आपने ज़ेबतन न फरमा रखा था, अल्लाह की राह में सखावत कर दिया था, सिर्फ तहमशीफ बाकी था और खजूर की चटाई। हजरत उमर फरमाते हैं मैंने देखा कि मेरे नबी की पुश्ती अनवर पर खजूर की चटाई के निशानात पड़े, खजूर की चटाई के
نشانات پڑے ہوئے ہیں. تو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں رو پڑا, میرے نبی فرما لگے عمر کیوں رو رہے ہو؟ تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ کافر کیسر و کسرہ والے, یا رسول اللہ علیہ السلام ان کے غلام ان کے نوکر, یا رسول اللہ علیہ السلام ان کی خدمت میں حاضر رہتے ہیں, ان کے پاس کس قدر دولت ہے, کرو فر ہے, اور آپ اللہ کے محبوب, آپ کی یہ حالت؟ تو میرے کریم آقا فرمائے گے عمر مجھے اللہ کی قسم میں چاہوں تو یہ سارے پہاڑ سونے کے بنا دوں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدر, میں چاہوں تو یہ سارے پہاڑ سونے کے بنا دیے جائیں مگر میں نہیں چاہتا, میں نہیں چاہتا. ابھی کہتے ہیں کہ بارگاہ بے کفنا میں حاضر ہوا تو میں نے دیکھا ایک چٹائی تھی کھجور کی, میرے نبی وہ چٹائی اٹھا لائے. میرے کریم آقا تاجدار بوجم شفیع معظم رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چٹائی زمین پر بچھا دی, مجھے فرمانے کہ اس پہ بیٹھ جاؤ. میں بیٹھ گیا. غور کیجئے جب حاضر ہوئے تو کیا سمجھا تھا؟ یہ قبیلے کا سردار ہے. جب اما جی ملے تو کیا خیال کیا؟ یہ سردار بھی نہیں ہے. فرماتے چٹائی بچھا دی, مجھے فرمایا اس پہ بیٹھ جاؤ. ادی بن حاتم کافر تھے, عیسائیت سے تعلق رکھتے تھے. وہ کہتے میں چٹائی پہ بیٹھ گیا, اللہ کے نبی زمین پر بیٹھ گیا. سبحان اللہ, میں جلدی سٹ کے کھڑا ہو گیا, یہاں بیٹھے یہاں بیٹھے. تو فرما لگے مجھے میرے اللہ نے مہمان کی تکریم عزت کرنے کو حکم دیا ہے, بیٹھو میں نیچے بیٹھوں گا. فرماتے اللہ کی قسم میں نے جان لیا یہ اللہ کے نبی, میں نے جان لیا یہ اللہ کے نبی ہیں. جو فرماتے میں نے جان لیا یہ اللہ کے نبی ہیں, یہ تکلف سے کام نہیں لیتے, یہ اپنے کرم سے کام لے رہے ہیں. اس بڑھیا سے جو اظہار محبت فرمایا تھا میرے ساتھ یہ سلوک کیا, وہ اللہ کے نبی اور میں غیر مسلم عیسائی, مگر انہوں نے مجھے چٹائی پہ بٹھایا. تو میرے نبی اپنے مہمان کی تکریم فرماتے تھے, اپنے مہمان کی. آپ میرے پاس آئے ہیں, اس دروازے سے داخل ہونے کی بجائے کوئی بندہ آپ کو کہے کھیت کے اوپر سے چکر لگا کے پھر میں دروازے میں داخل ہونے دوں گا, مجھے وہ بندہ اچھا لگے گا؟ نہیں لگے گا نا. میرے نبی کے دربار میں حاضر ہونے کے لمبا چکر لگواتے ہیں, اوپر سے ہو کے آؤ پھر آؤ, جتنی رکاوٹیں بڑھ رہی ہیں اسی قدر رش بڑھ رہا ہے. رہے گا یوں ہی ان کا, جتنی رکاوٹیں بڑھ رہی ہیں اسی قدر رش بڑھ رہا ہے. کنات لگاتے ہیں کچھ ادھر سے کچھ ادھر سے, اتنی کثرت کے ساتھ ہوتے ہیں کہ الحمدللہ تعالی زائرین سنبھالے نہیں جاتے. سبحان اللہ تعالی و بحمدہ, رب کائنات جل وعلا ان کے ذکر کو کبھی بھی کم نہیں ہونے دے گا. بہرحال میں جس موضوع پہ گفتگو کرنا چاہتا تھا وہ موضوع تو خیر ادھورا رہ گیا, لیکن میں کچھ نہ کچھ عرض کروں گا. الحمد للہ تعالیٰ سم الحمد للہ تعالیٰ, یہ چیز ناقابل تردید حقیقت ہے. ممبر مصطفیٰ پہ بیٹھا ہوں, جھوٹ بولنے والے پر تو ویسے ہی اللہ تعالیٰ جل وعلا کی طرف سے جو ہوتا ہے سبھی جانتے ہیں. میں نے امریکہ دیکھا ہے, نیو یارک دیکھا, بلند و بالا عمارتیں دیکھیں, بڑے خوبصورت مناظر دیکھے, مجھے وہاں تھوڑی سیر کروائی گئی. میں اللہ کی عزت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں مگر جو سکون مدینہ طیبہ میں ہے کائنات میں کہیں بھی نہیں ہے, اس پہ کوئی شک نہیں. مکہ مکرمہ بڑی عظمت والا ہے, حرم کعبہ بڑی عظمت والا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو حرم شریفین کی زیارت کا شرف عطا فرمائے. آپ حرم کعبہ جائیں گے تو اللہ تعالیٰ جل وعلا کے ایک روب و دبدبا, اللہ تعالیٰ کی ہیبت روب و دبدبا آپ کو محسوس ہوگا. وہ چکر لگائیں گے آپ اس گھر کے, مشقت ہے نا گھر کے, چکر لگائیں گے اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ حجر اسود پر تو بڑی دھکم پیل ہوتی ہے نا, کھینچا تانی ہوتی ہے, شور و گل ہوتا ہے, اس کو کھینچو آگے جاؤ یہ کرو, اگر جس چیز کی اجازت نہیں ہے. یاد رکھیے اللہ تعالیٰ جل وعلا کے حضور میں دعا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ آپ کو حرمین شریفین کی زیارت کا شرف عطا فرمائے. میں آپ کی اصلاح کے لیے تربیت کے لیے یہ بات عرض کر دینا چاہتا ہوں, میرے اور آپ کے کریم آقا تاجدار بوجم شفیع معظم رحمت عالم نے جب حجر اسود کا
बूसा लेने बल तो आप काबा फरमाया था ना, तो सिहाबा से फरमाया था खुजू अन्नी मनासी ककुम आओ मुझसे हज का तरीका सीख लो, हज्जू कमा हजाज, तो इसी तरह हज करना जिस तरह मैं मुस्तफ़ा करीम हज कर रहा हूँ। मेरे करीम आका के सिहाबा देख रहे थे मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने हजर अस्वद के दाएं और बाएं तरफ हाथ रखा और उसका बोसा लेकर अपनी मुबारक पेशानी उस पर रखी। ये हुजूर ने अमल किया, सिहाबा देख रहे थे। फिर मेरे करीम आका ताजदार ने फिर दुआ फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दाएं मन अबदा, किसी की जरूरत नहीं थी मेरे नबी से आगे बढ़कर वो हजर अस्वद को चूमता। हजर अस्वद खाली था, कोई वहां मौजूद नहीं था, सारे मेरे नबी के पीछे थे और देख रहे थे मेरे नबी का अमल मुबारक क्या है। मेरे करीम आका ने लोगों को दिखाने के लिए उसको हाथ लगाया, हाथ लगाकर चूम लिया। सहाबा देख रहे थे, फिर मेरे नबी ने तवाफ फरमाया। तवाफ फरमाने के बाद मेरे करीम आका रसूल अल्लाह हजरत अस्वद की सीट में आए, उसकी तरफ इशारा किया, इशारा करके हाथ को चूम लिया, एक हाथ से या दोनों हाथों से जिस तरह चाहे इशारा करें, इशारा किया, हाथ को चूम लिया। सिहाबा देख रहे थे, मेरे नबी ने फिर तो आप फरमाया। अब की बार हजरत अस्वद तो उसी तरह खाली था ना, कोई चूम नहीं रहा था, कोई इशारा नहीं कर रहा था, कोई हाथ नहीं लगा रहा था, मेरे नबी सिखा रहे थे, सिहाबा सीख रहे थे। मेरे करीम आका के दस्त मुकद्दस में छड़ी थी, हजूर ने छड़ी को उसकी तरफ किया, इशारा किया, फिर छड़ी को चूम लिया। तो आप मुकम्मल करने के बाद सिहाबा से फरमाया तुमने मेरा अमल देखा, देखा। फरमाने लगे क्या, अर्ज किया या रसूल अल्लाह पहले आपने बराह रास्त उसको चूमा, फिर दस्त मुकद्दस मस करके फिर चूम लिया, या रसूल अल्लाह फिर आपने हाथ से इशारा करके चूम लिया, फिर आपने छड़ी से इशारा किया, छड़ी को चूम लिया। मेरे करीम ने इशारा फरमाया इनमें से जो आसानी के साथ कर सको कर लेना, बराबर का सवाब है। जो आसानी के साथ कर सको कर लेना, बराबर का सवाब है। सब कुछ ही सुन्नत है, इशारा करके चूमना भी सुन्नत है, बराह रास्त चूमना भी। अल्लाह ताला फरमाता फला रफसा वला फसूका वला जिदाल फिल हज, ये तीन चीजें हज में नहीं है, फला रफसा वला फसूक, ये ख्वाहिशात नफसानियां मियाँ बीवी के आपस के ताल्लुकात, इस मौजू पे गुफ्तगु या ये ख्यालात, फला रफसा ये भी गुनाह, वला फसूका कोई भी गुनाह ये भी हराम, वला जिदाला किसी तरह का झगड़ा भी हराम, ये हज में नहीं है। मगर हजर अस्वद पर क्या होता है, माज़ल्लाह ताला ऐसे नहीं होना चाहिए, खिंचातानी होती है, तवाफ़े काबा किया जाता है, खतीब में धक्कमपील होती है, लोग चाहते हैं हम नफल पढ़ सकें, फिर उसके बाद सफा मरवा की सही करना होती है ना, ऐसे मुशक्कत है ना, बंदा थक जाता है कि नहीं, थक जाता है ना, मगर मदीना तैयबा में ये कुछ भी नहीं है, मदीना तैयबा में इधर शोर लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्द व निअमत लक वल मुल्क बुलंद आवाज से तल्बिया पढ़ा जा रहा है, दुआएं बुलंद आवाज से पढ़ी जा रही हैं, सफा मरवा में भी शोर गुल है और इधर हरमे काबा के गिर्द अगर भी शोर गुल है, मस्जिद नबी में बिल्कुल सुकून है। मुझे आवाज ही नहीं आ रही, दोनों ही इज्जत अजमत वाले हैं, मगर जो मैंने कहा ना कि अल्लाह की इज्जत की कसम जो सुकून मदीना तैयबा में है दुनिया में कहीं भी नहीं है, कहीं भी नहीं है। मेरे नबी की शान रहमत का जहूर होता है, अल्लाह ताला की शान रहमत का जहूर होता है। अल्हम्दुलिल्लाह ताला सुम अल्हम्दुलिल्लाह ताला, दुआ है कि रब्बे कायनात जल वाला आप सबको हर महशीफेन की जियारत का शर्फ अता फरमाए। और फिर देखें आज को दोस्त तशरीफ लाए थे मदीना तैयबा में, वो रहते हैं लियाकत साहब उनका नाम, लियाकत अली साहब उनका नाम है, मदीना तैयबा में रहते हैं, वो मुझे मिलने के लिए आए थे, बातें हो रही थी अल्हम्दुलिल्लाह ताला सुब्हान अल्हम्दुलिल्लाह ताला, वो जुलूस की बातें हुई कि जी आपके साहबजादा साहब जी क़यादत कर रहे थे, बात हो रही थी, फिर वो दौरान गुफ्तगू कर कहने लगे जी दरअसल वो आपके बेटे थे ना इसलिए लोग उनकी तादीम कर रहे थे। तो मैंने उनको बताया कि मेरे छोटे भाई हैं सैयद मोहम्मद हफीजुल हसन, मेरे छोटे भाई हैं और उनके लिए बाप की जगह है। मेरे नबी फरमाते हैं अम्मी सुनो अभी, मेरा चचा मेरे बाप की तरह है, उनके लिए बाप की जगह है। तो मैंने उनको कहा कि आप जाएं, आप भी साथ क़यादत करें। तो इनका जवाब क्या था, भाई जान मैं ये नहीं देखता कि मेरा भतीजा है, मैं तो आपको देख रहा हूँ, मैं जो इस्तकबाल उनका कर रहा हूँ, जो तो आपका इस्तकबाल कर रहा हूँ,
तो मैंने उनको ये बातें हो रही थी, तो मैंने उनको बताया कि देखिए बात निस्बत की है। बात किसकी है? निस्बत की है। वो शहर जो बलाओं का मरकज था, मुसीबतों की आमादगाह थी, गंदगी के ढेर थे, बदबू गली कूचा बाजार में फैली हुई थी। ऐसे नहीं कह रहा, आप तारीख का मुताला कीजिए, आपको पता चलेगा कि मदीना तैबा के गिर्द गिर्द जो पहाड़ है आतिशबाजी थे। आज भी जले हुए पहाड़ों के वो पत्थर आज भी तुम्हें इस बात की गवाही देंगे कि ये आतिशबाजी पहाड़, इनसे लावा उगलता था, कई कई दिन तक राख की बारिश होती थी, गर्म राख की बारिश होती थी, इंसानों की जिंदगी दोबर हो जाती थी, जिस्म पर खारिश पैदा हो जाती थी, जिस तरह चंबल वगैरह बीमारियां बहुत ज्यादा आ जाती थी, आग के साथ पत्थर भी पिघले हुए पत्थर दूर तक फैल जाते थे। आप वहां जाएंगे तो आप मदीना तैबा से बाहर देखेंगे कि जमीन पर पत्थर ऐसे फैले हुए जिस तरह उनको बोया गया, तरतीब के साथ रखे हुए हैं। दरअसल वो उबलता हुआ लावा, वो गर्म पत्थर पहाड़ों से जो लावा निकलता था, ये है जो दूर तक फैल जाता था। बदबू ही बदबू फैली हुई थी। मदीना तैबा में जाने वाला गधे की तरह हींग कर फिर मदीना में दाखिल होता, मदीना नहीं बल्कि यसरब में दाखिल होता था और कहता था कि ये देवता हैं इर्द गिर्द जो आग उग रहे हैं। वो जाहिलियत का जमाना था ना, वो अल्लाह ताला पर यकीन नहीं रखते थे, बुतों पर यकीन रखते थे। वो कहते थे देवता हैं इसके गिर्द गिर्द, कहरो गजब के देवता जो आग उगलते हैं, यहाँ का रहने वाला बीमार हो जाता है। गधे की तरह हींग के जाएंगे, जलील हो के जाएंगे। गधे की तरह हींगना क्या है? जलील होना। इस शहर में जलील होके दाखिल होंगे तो फिर हो सकता है हमें सेहत मिल जाए, वसूते दीगर हम बीमार होके बाहर निकलेंगे। अल्लाह ताला ने उस शहर को मुंतखब फरमाया ताकि दुनिया वालों को पता चले जिसको जो इज्जत मिली वो मेरे नबी के सदका से मिली है, जिसको जो भी इज्जत मिली है मेरे नबी के सदका से मिली है। फारूक आजम को इज्जत मिली, सिद्दीक अकबर को, उस्मान गनी को, अली मुर्तजा को, सबको जो इज्जत मिली है अल्लाह की इज्जत की कसम मेरे नबी की वजह से मिली है। फिर वो शहर जो बदबू का एक गहवारा था, अल्हम्दुलिल्लाह ताला आज उसके गली कूचों बाजार खुशबुओं से महक रहे हैं, जिसमें जाने वाला जलील होके जाता था। गौर कीजिए, जिसमें जाने वाला जलील होके जाता था, आज जायरे मदीना के पांव के नीचे लोग अपने हाथ बिछाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ताला जहां उस गंदगी की वजह से, बदबू की वजह से, लावा की वजह से खारिश का मर्ज पैदा हो जाता था, आज उसकी मट्टी भी खाके शफा है। वो जो पलाओं का मरकज था वो मदीना तो रसूल बन गया, मेरे नबी के सदका से बन गया। तो मैं उन्हें समझा रहा था, आप उसे क्या कहते हैं? मदीना तैबा, मदीना, मदीना पाक, मदीना मुनव्वरा, मदीना तैबा कहते हैं। कहाँ वह, क्या वहां लैटरीने नहीं है? हैं के हैं? नहीं है जी, गंदे बंदे नहीं हैं, वो बड़ी कसरत के साथ है ना। हजूर के जमाने बरकत निशान में भी मुनाफक थे ना, आज भी है ना, गंदगी भी होगी ना घरों में, हर में मदीना तैबा में जा बचा वो लेटरीने वाशरूम्स बने हुए हैं। किसी की जरूरत है कि मदीना को पलीद कह सके? बताइए भला, निस्बत को कितनी अजमत हासिल है, मदीना तैबा ही है, मदीना तैबा ही है। निस्बत उस हस्ती के साथ है जो हस्ती बड़ी अजीम है, उस हस्ती के साथ है। तो मैंने कहा फिर जब मदीना वो तैबा है तो हुजूर की नस्ल क्या होगी? तो फिर उसकी इज्जत भी तो हुजूर की वजह से है ना। ये जो भी इज्जत मिलती है मेरे नबी के सदका से मिलती है, उनकी वजह से मिलती है। और अल्हम्दुलिल्लाह ताला सुम अल्हम्दुलिल्लाह ताला, मैंने जो आया बरका मुख्तसर सी तलावत की है ना, आया बरका के एक जुज मनजल्लज़ी यशफ़ऊ इंदहु इल्ला बिइज़्निही, मैं मुख्तसर इस पर अर्ज करूंगा, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला फिर दुआ हो जाएगी। सादा से लफ्जों में तर्जमा करता हूँ, किसकी जुरत है अल्लाह की हुजूर किसी की सिफारिश कर सके। शफात का माना होता है तलबुल खैर मिनल गैर लिल गैर, भलाई का तलब करना किसी दूसरे के लिए किसी दूसरे का।
कि कोई दूसरा किसी दूसरे के लिए भलाई तलब करे तो उसको क्या कहते हैं? सफारिश और शफाअत। वो काम अपना नहीं होता है, वो ये नहीं कहता मुझे मुलाजमत पे रख लें, बल्कि वो कहते इसको मुलाजमत पे रख लें, किसी की सफारिश करना किसी के लिए इसको शफाअत कहते हैं। किसकी जरूरत है अल्लाह ताला की हुजूर किसी की सिफारिश कर सके? इल्ला बिइज़्निही, हाँ जिसको अल्लाह ताला जल्ला वाला इजाजत देगा वो सिफारिश कर सकेगा। इमाम बुसैरी फरमाते हैं हुवल हबीबुल लज़ी तुरजा शफाअतुहु। हुजूर क्यों शफाअत करेंगे? सबब क्या है उनकी शफाअत का? हुवल हबीब, चूंकि वो हबीब हैं इसलिए सवाल करेंगे। चूंकि वो हुवल हबीबुल लज़ी, वो अल हबीब मारफा का सीगा है, खुसूसियत है मेरे नबी की, मेरे नबी के अलावा बाकी सारे के सारे हबीब अगर हैं तो हुजूर की वजह से है। अगर कोई भी हबीब है तो किस वजह से है? हुजूर की वजह से है। असल हबीब मेरे नबी हैं। सैयद इब्न अब्बास फरमाते हैं रदियल्लाहु ताला अन्हु, मैं मस्जिद नबी शरीफ में हाजिर था, सहाबे किराम भी तशरीफ फरमाते, बातें हो रही थी अंबिया अलैहिस्सलाम की, कोई बात जिक्र कर रहा था सैयद आदम अलैहिस्सलाम का कि वो सफी हैं, कोई इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खलील, कोई नूह अलैहिस्सलाम को नजी, कोई मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह कह रहा था, कोई ईसा अलैहिस्सलाम को रूहुल्लाह कलिमतुल्लाह कह रहा था, मेरे नबी तशरीफ ले आए। फरमाने के जो कुछ तुमने कहा हमने सुना है, इसमें शक नहीं आदम सफ़ी हैं, ये भी सही है कि इब्राहिम अल्लाह के खलील हैं, ये भी दुरुस्त है कि नूह को अल्लाह ने नजात दी, ये भी सही है कि मूसा कलीमुल्लाह ने सरगोशी फरमाई, ये भी सही है कि ईसा कलिमतुल्लाह है रूहुल्लाह है अलावा अला अना हबीबुल्लाह, मगर अच्छी तरह जान लो हम अल्लाह के हबीब हैं, हम अल्लाह के सुभान अल्लाह तआला बिहमदिही, सुभान अल्लाह तआला बिहमदिही, सुभान अल्लाह तआला बिहमदिही। खलील वो होता है जो अपने महबूब के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दे, और हबीब वो होता है कि खुद उसको रब राजी फरमाए। माज़ल्ला ताला की रब की शान है हुजूर को राजी करना, जैसे वला सौफा युक्ति का रब्बुका फतरदा, आपका रब आपको इतना अता फरमाएगा कि आपको राजी कर देगा। ये अल्लाह की अता है, रब कायनात की अता है। आप इस चीज को दुनिया वाले मुहिबो और महबूब न समझें, ये अल्लाह ताला की शान बुलंद वाला है। तो हजरत इमाम बुसैरी फरमाते चूंकि वो हबीब हैं, चूंकि वो इसलिए शफात करेंगे, चूंकि वो हबीब हैं इसलिए शफात करेंगे। मैंने वो एक मुख्तसर सिना लिखी ना, तुम्हारे दर का मैं अदना भकारी, या रसूल अल्लाह कर्म कर दो के हो महबूब बारी, या रसूल अल्लाह, या रसूल तुम कर्म इसलिए कर सकते हो कि तुम रब के महबूब हो। आला हज़रत अज़ीमुल बरकत यही अर्ज करते हैं ना कि मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हबीब, यानी क्या मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के, यानी महबूब मुहिब नहीं होता मेरा तेरा, महबूब मुहिब ये तो नहीं कहता, महबूब मुहिब के यहां जाए तो फिर मुहिब से महबूब पूछे ये चीज किसकी है, वो क्या कहेगा? तेरी है। क्या कहेगा? ये तेरी है। माज़ल्लाह ताला ये गलत नहीं कहा, गलत है। ईमान से बताइए जन्नत किसकी है? जन्नत किसने बनाई? मालिक कौन है? जन्नत के जवानों के सरदार कौन है? जी फिर मैं तो मालिक ही कहूंगा ना, मैं तो मालिक ही कहूंगा ना, फिर जन्नत के जवानों के सरदार मेरे नबी के नवासे, जन्नत की औरतों के सरदार मेरे नबी की बेटी, फिर मैं तो मालिक ही कहूंगा। रब ने जन्नत बनाई है तो फिर मलकियत पे किसके दे दी? क्योंकि आप हबीब हैं, हुवल हबीबुल लज़ी तुरजा शफाअतुहु, वो अल्लाह के हबीब हैं और उम्मीद की जाती है उनसे शफाअत की इसलिए कि वो हबीब हैं।
शफात की इसलिए उम्मीद की जाती है कि वो अगर हबीब को इजाजत नहीं मिलेगी फिर किसे मिलेगी। लिकुल्ली हौल मिन अल अहवाली मुक्तहमी हौल, ये हा वो है, हे हदायत जिसके साथ लिखा जाता है, हा नहीं है जिसके साथ हमद लिखा जाता है वो नहीं है, दो आंखों वाली है ये हौल। ये कहते हैं मुसीबत को, परेशानी को, अचानक को मुसीबत है। मुक्तहम इक्तहाम कहते हैं दो के दरमियान किसी शय का घुस जाना, अचानक जो मुसीबत हादसाती तौर पर आती है वो अचानक आती है, गोया फाड़ देती है। इमाम बुसी कहते हैं लिकुल्ली हौल मिनल अहवाल, हौल वहद है, अहवाल जमा है, कायनात की जितनी भी मुसीबतें हैं हर मुसीबत के लिए मेरे नबी की सिफारिश काम आ रही है। लिकुल्ली हौल मिनल अहवाल मुक्तहमी, वो हादसाती तौर पर अचानक मसाइब आलम आए या जिस अंदाज से भी आए, मेरे नबी अलैहिस्सलाम की शान करीमी के सदका से वो सारे के सारे हवादस टल जाते हैं। फिर क्या हुआ था आप जानते हैं ना, ये फालज ज्यादा थे, फिर मेरे नबी के सदका से फालज दूर हो गया ना। दुनिया में भी और आखिरत में भी अगर किसी की सिफारिश और शफात काम आती है तो मेरे नबी की ज़ात बाबरकत है। अल्हम्दुलिल्लाह ताला सुम अल्हम्दुलिल्लाह ताला, आप उनके जिक्र खैर की महफल में बैठे हैं। क्योंकि मैंने कहा था कि मैं मुख्तसर अर्ज करूंगा, आपका ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ला वला के हुजूर में दुआ करता हूँ कि खल्लाक कायनात तूने एक वादा किया है, मैंने ये अर्ज किया कि तूने वादा किया है बराह रास्त नहीं मेरे नबी के हवाले से। मशहूर हदीस का कई मरतबा अर्ज कर चुका हूँ, सैयद अनस बिन मालिक रावी है कि एक शख्स बारगाह बेकसना में हाजिर हुआ था, या रसूल अली का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत कब आएगी, तो मेरे नबी ने फरमाया था तूने क़यामत के लिए क्या तैयार कर रखा। अर्ज किया था या रसूल अल्लाह बहुत सारी इबादत तो नहीं है मगर मेरे दिल में अल्लाह की और आपकी मोहब्बत है। मेरे नबी ने मुस्कुरा के फरमाया था अलमरू मा मन हब्बा, फिर फिक्र काहे का, बंदा क़यामत के उसी के साथ उठेगा जिसके साथ वो प्यार किया करता था। आप जो हाजिर हुए हैं यहाँ तशरीफ लाए हैं मेरे नबी के प्यार में हाजिर हुए हैं, आपने जो जुलूस निकाला, जो जलसा किया, जो जलसे कर रहे हैं वो सब कुछ मेरे नबी के प्यार में कर रहे हैं। लेकिन जगह मैं ये जरूर अर्ज करूंगा, कोशिश कीजिए अपने नबी की मुबारक सुन्नतों को अपनाने की। हम जलसों में बाद औकात शैतानी वो फेल होने शुरू हो जाते हैं, नाच नंग उछल उछल कूद ये वो फला अंधाधुंध ऐसे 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 ना करें, काम वो करें जिससे अल्लाह भी राजी हो अल्लाह का नबी भी। शैतान की ये ख्वाहिश है कि आपकी नेकी को बर्बाद करें, आप नेकी को बर्बाद नहीं होने देंगे। कोशिश कीजिएगा जिस कदर ज़्यादा दुरूद व सलाम बारगाह बेकसपना में पेश कर सकें पेश करें। दुआ करता हूँ अल्लाह ताला जल्ला वाला मुझे भी और आपको भी अपने करीम आका की सच्ची मोहब्बत हमेशा हमेशा अता फरमाए। हम जिंदा रहें तो हजूर की मोहब्बत में, हमें आखिर हिज की आए तो उनके प्यार में, कयामत के उठें तो उनके दामने कर्म का साया हमारा मुकद्दर बने। आमीन सुम्मा आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।